हेलो दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप टीवी देख रहे हैं और आवाज़ जो है नहीं आ रही है या कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं आवाज़ कम आती है, तो आपको क्या करना है टीवी में। ऐसा कौन सा सेटिंग आपको चेक करना है या सही करना है जिससे कि आपका टीवी का जो आवाज़ है वो सही हो जाए। तो चलिए इस वीडियो में पूरा लास्ट तक ध्यान से बने रहिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो सामने आप देख रहे हैं ये है एंड्रॉयड टीवी। आपको चले जाना है टीवी की सेटिंग में। तो यहाँ पर देखिए कॉर्नर में सेटिंग दिख रहा होगा, उस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको आ जाना है नीचे एडिशनल सेटिंग एक दिख रहा है, उस पर आपको जाके ओके कर देना है रिमोट से। तो हम कर देते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक आता है डिवाइस प्रेफरेंस, ठीक है। तो हम उसमें चले जाएंगे और यहाँ पे आपको नीचे जब आएंगे ये देखिए पावर के नीचे साउंड बटन दिख रहा है, देख रहे हैं साउंड, इस पर आपको ओके कर देना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे है साउंड मोड। ये आपको चेक करना है कि जो मोड है कहीं आपका दूसरा मोड तो नहीं लगा हुआ है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो मोड है वो गेम सेलेक्ट हो रखा है, लेकिन आपको क्या करना है, आपको इसे कर देना है स्टैंडर्ड पे। हम चलिए स्टैंडर्ड कर दिए हैं। उसके बाद आपको चले जाना है यहाँ पे स्पीकर्स में, देख लेना है कि जो करेंट जो स्पीकर है वो टीवी सिलेक्ट होना चाहिए। ऐसा भी हो जाता है कभी कभी कि कोई ब्लूटूथ स्पीकर आप कनेक्ट कर दिए हैं और वो बंद है या उसमें कोई ख़राबी आ गया हो, अब आपका जो है स्पीकर यहाँ पे ब्लूटूथ वाला शो कर रहा हो, लेकिन यहाँ पे अब अगर टीवी स्पीकर होगा तो टीवी से आवाज़ बाहर आएगा। तो ये दो सेटिंग आप अपने टीवी में चेक कर लें। अगर इसके बाद भी अगर आपका आवाज़ नहीं आ रहा है टीवी से, तो फिर आप जो नियर बाई शॉप होगा वहाँ जाके आप टीवी दिखवा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई दोस्तों तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें।